अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल रियल टाइम प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। तो आज हम देखते हैं कि हमारे कनाल की साइट है, उधर टर्माइट प्रूफिंग का स्प्रे हो रहा है और ये उसकी पाइपिंग हुई हुई है। तो पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि ये पाइपिंग कैसे करते हैं इसकी। तो ये इसका एक फ़िल्टर है और इस फ़िल्टर को ज़मीन में दबा देते हैं और इसके ऊपर ये कैपिंग कर देते हैं, जिससे जो है जब कल को इसमें पाइपों में जाएगा स्प्रे तो फिर नीचे खुद ब खुद ही मूव कर जाएगा। ये सारी इसकी पाइपिंग हुई हुई है और ये इसका स्प्रे हो रहा है।